क्या आपको भी चाहिए बहुत सारे साउंड इफेक्ट फ्री में, और वो भी बिना कॉपीराइट के, और एक क्लिक में डाउनलोड भी हो जाए? तो आप सही वीडियो पर आए हैं। वीडियो को देखने से पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। अब आपको यहाँ पर सर्च करना है myinstant.com। अब आपको इस वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, और वो भी बिना कॉपीराइट के। इसको डाउनलोड करना बिल्कुल आसान है। आपको जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए, बस आपको यहाँ पर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, और बस डाउनलोड हो जाएगा। तो आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।